बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। दोस्तों, आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपके खिदमत में हाजिर हूँ। ये डेल का पीसी है, ऑप्टीप्लेक्स 7010 मॉडल है इसका। इसके अंदर हमने ज़रा गेमिंग पीसी तैयार किया हुआ है। एनवीडिया क्वाड्रो 2000 का जो है ना इसका मॉडल है, ग्राफिक कार्ड का जो लगा हुआ है इसके ऊपर। ठीक है, 128 बिट में रैम की 2 स्लॉट्स हैं। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये गेम वगैरह को रन करते हैं तो थोड़ी सी स्पीड जो है ना इसकी लैग करती है। तो इसमें जो रैम लगी हुई है हमारी, वो ये चीज़ है, ये चेक करें, 4 GB रैम सिर्फ इसके अंदर लगी हुई है। ठीक है, नॉर्मल फिर इसके अंदर जो है ना वो SSD भी लगाई हुई है हमने और साथ ही 8 डाटा की भी लगाई हुई है, लेकिन रैम जो है ना इसकी कम है। तो इसकी रैम जो है ना हम आज अपग्रेड करेंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसको बंद कर लेंगे, शट डाउन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह। ठीक है, ये इसको शट डाउन किया। तो शट डाउन करके तो ये रैम्स की 2 स्लॉट्स इसकी फ्री पड़ी हुई हैं। तो इसके अंदर हम लगाएंगे 4 GB की 2 रैम्स। बिस्मिल्लाह। ठीक है, ये 4 GB की लगाएंगे 2 रैम्स। ये 12800U, इसके बाद ये भी 12800U। ठीक है, तो सेम स्पेसिफिकेशन लगा लेंगे हम। ठीक है, क्योंकि ये डबल आईसी है, तो ये सिंगल आईसी है, तो सिंगल आईसी हम लगा लेंगे इसको। बिस्मिल्लाह। ठीक है, बिस्मिल्लाह। लीजिए, ये स्लॉट्स है इसकी। पहले 1 और 2 में लगी हुई थी रैम, अब ये 3 और 4 में भी लग जाएगी। ठीक है, बिस्मिल्लाह। ये भी इसकी 4 स्लॉट्स हैं, वो भी फुल हो गई हैं, चारों की चारों। बिस्मिल्लाह। ठीक है, कल को अगर ये स्पीड वगैरह और भी बढ़ानी पड़ती है तो ये 2-2 GB की उतार के इसके ऊपर भी आप 4-4 GB की लगा सकते हो। अगर ये भी आपको ऑप्शन कम लग रही है तो ये चारों जो रैमें हैं ये उतार के आप इसके अंदर 8-8 GB की एक स्टिक लगा सकते हो, यानी कि 32 GB एक टाइम के ऊपर रैम इसके अंदर चल सकती है। तो चलिए इसको अब टर्न ऑन करते हैं। बिस्मिल्लाह। ये डिस्प्ले आ गए, 4 स्लॉट्स हमारी फुल हो गई है रैम की। अब इसकी रैम की जो डिटेक्शन है वो चेक करते हैं। ये देख रहे हैं, अलर्ट द अमाउंट ऑफ सिस्टम मेमोरी हैज़ चेंज, यानी कि हमने जो रैम लगाई है वो इसने मदरबोर्ड ने जो है ना रीड कर ली है। तो उसने जो है ना बोला है कि मेमोरी आपकी जो है ना चेंज हुई है। बिस्मिल्लाह। ये इसकी लेते हैं प्रॉपर्टीज। अब ये 12 GB की रैम हो गई है। ठीक है, क्योंकि 4 GB तो पहले थी, तो अभी हमने लगाई है 8 GB। 4 GB की एक स्टिक और 4 GB की एक स्टिक, यानी कि 4-4 GB की 2 स्टिक्स हमने लगाई हैं। और 2-2 GB की रैम जो है ना वो पहले इंस्टॉल थी इसके अंदर। तो अब टोटल रैम हमारे पास हो गई है 12 GB। ठीक है, तो अब आएगा इसमें गेम को रन करने का मज़ा और गेम खेलने का मज़ा। ठीक है, तो ठीक है, अभी इसके अंदर अगर रैम फिर भी कम पड़ेगी तो हम इंशाल्लाह इसके अंदर जो है ना वो 8-8 GB की स्टिक्स लगाएंगे, 32 GB रैम कर लेंगे इसके अंदर। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।